हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका नॉलेज हब यूट्यूब चैनल पर। जी हाँ दोस्तों, बात करेंगे आज हम NWDA एग्ज़ाम को लेकर। इसके एग्ज़ाम के एनालिसिस के बारे में बात करेंगे। एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या जा सकती है, इस पे बात करेंगे। और आंसर की कब तक अपलोड होगी, और नॉर्मलाइजेशन मिलेगा या नहीं मिलेगा, स्किल टेस्ट कब तक होगा और रिज़ल्ट कब तक आएगा, इन सब चीज़ों पे आज हम बात करेंगे। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये जो NWDA का एग्ज़ाम है, इसमें आपके जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं मैथ में अप्रॉक्स 8 या 9 क्वेश्चंस पूछे गए हैं। उसमें अभी रेशियो, परसेंटेज और आपका सिंपल इंटरेस्ट, कंपाउंड इंटरेस्ट से 1 या 2 क्वेश्चन आई थिंक आया है। इससे ज़्यादा आपका मैथ में कुछ नहीं आया है। और आप रीज़निंग की बात करें तो रीज़निंग में जो स्लॉगिज्म और एनालॉग, इसमें से 2-1 क्वेश्चंस देखने को मिले हैं। बाकी रीज़निंग का सिलेबस जो उन्होंने दिया था उसके अकॉर्डिंग ही पेपर आया है। नॉर्मली मॉडरेट लेवल का कह सकते हो, उसके अकॉर्डिंग ही आया है हमारा सिलेबस। और अब बात करेंगे जीके के ऊपर। तो जीके में करंट से भी एक आध क्वेश्चन आया है और स्टैटिक जीके से भी एक आध क्वेश्चन आया है। अगर कंप्यूटर के क्वेश्चंस की बात करें LDC वाले बच्चों की, तो उसमें 10 या 15 क्वेश्चन आपके मॉडरेट लेवल के आए हैं जो डीपली पूछे गए थे। जी हाँ दोस्तों, अगर आपने LDC का फॉर्म भरा है तो ऑब्वियस सी बात है कंप्यूटर के रिलेटेड क्वेश्चंस ज़्यादा ही आएंगे। तो मॉडरेट लेवल के क्वेश्चन 10 क्वेश्चंस थे और 10 इजी लेवल के क्वेश्चंस थे। कुल इसी तरह का एग्ज़ाम का एनालिसिस था। ये एनालिसिस बच्चों ने जो हमारे ऊपर मैसेज किए थे उसके अकॉर्डिंग ही हम बता रहे हैं। वैसे ज़्यादा क्वेश्चंस तो हमें नहीं मिले, बट उन्होंने जितने हमें मैसेज में क्वेश्चंस भेजे उसके अकॉर्डिंग ही हम बोल रहे हैं। बात कर लेते हैं इसकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ की। तो अगर आपके मार्क्स 75 से 85 के बीच में हैं तो आपका सिलेक्शन हो सकता है। बिकॉज़ प्रीवियस ईयर की जो कट ऑफ है वो भी इसी से मिलती जुलती ही जाने वाली है। ऑब्वियस सी बात है, जो प्रीवियस ईयर में जो LDC के जो वैकेंसीज़ निकली थी उसके अकॉर्डिंग ही इसका भी कट ऑफ जाने वाला है। तो इसमें आपको 75 से 85 के अंडर अगर आपके मार्क्स हैं तो वेल एंड गुड, आपका सिलेक्शन हो सकता है। बाकी तो कट ऑफ जो आएगी उसके अकॉर्डिंग ही पता चलेगा किसका सिलेक्शन हुआ है, किसका नहीं हुआ है। और OBC की बात करें तो उसका भी सेम ही रहने वाला है, 75 से 85 के बीच में। और ST SC की बात करें तो उनका थोड़ा सा कम रहने वाला है, उनका लमसम 70 से 80 के बीच में। तो ये तो हो गई आपकी कट ऑफ की बात। अब हम बात करेंगे आंसर की के बारे में। तो दोस्तों, आंसर की जो है वो अप्रॉक्स 10 to 15 डे के बाद शायद अपलोड हो सकती हैं। मैं कंफर्म नहीं बता रहा, बट शायद 10 to 15 डेज़ के बाद ही अपलोड होंगी, क्योंकि इतनी जल्दी तो कोई भी आंसर की आपको अपलोड नहीं करके दे सकता, आपको भी पता है। तो 10 to 15 डेज़ का तो आपको वेट करना ही पड़ेगा आंसर की के लिए। और अगर बात करें नॉर्मलाइजेशन की, तो दोस्तों ये जो आपका एग्ज़ाम हुआ था इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं थी। और आपका LDC का भी पोस्ट निकला था और जूनियर इंजीनियरिंग का भी पोस्ट था। तो अलग अलग पोस्ट पे वैकेंसीज़ थी। तो ऑब्वियस सी बात है नॉर्मलाइजेशन मिलना मुश्किल है। मैं ये नहीं कह सकता कि मिलेगा या नहीं मिलेगा, बट शायद ही मिले, क्योंकि जितने भी एग्ज़ाम्स में देखा जाता है अगर अलग अलग पोस्ट पे वैकेंसीज़ आती हैं तो नॉर्मलाइजेशन बहुत कम मिलता है। बाकी तो रिज़ल्ट आने के बाद ही पता चलेगा हमें नॉर्मलाइजेशन मिला है या नहीं मिला है। और अगर हम बात करें रिज़ल्ट की, तो रिज़ल्ट का अभी किसी को कुछ नहीं पता है। पहले तो इसका आंसर की आएगा, आंसर की आने के बाद देन उसके बाद ही बाकी प्रोसेस स्टार्ट होगा। तो आप अभी आंसर की के लिए वेट कीजिए, और रिज़ल्ट के लिए तो सबको ही वेट करना है। और बाकी अगर हमने ये जो एनालिसिस किया है ये LDC के ऊपर किया है, बट हमारे पास जूनियर इंजीनियर वालों बच्चों ने एक भी क्वेश्चन आंसर नहीं भेजे हैं। तो प्लीज़
आप टेलीग्राम पे ज़्यादा से ज़्यादा हमें फॉलो कीजिए और हमें जूनियर इंजीनियरिंग के जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं उसके बारे में आप हमें टेलीग्राम पे मैसेज कीजिए, जिससे हम एक और वीडियो बना सकें जो जूनियर इंजीनियरिंग वाले बच्चे हैं उनके लिए। तो थैंक यू गाइस, वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए फॉर मोर इन्फॉर्मेशन। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।